ओम जी। आइए इस वीडियो में जानेंगे बच्चों की काली खांसी, बार बार खांसी, लगातार खांसी, कुकुर खांसी, पर्टुसिस से छुटकारा पाने के लिए चमत्कारी घरेलू नुस्खे क्या है, रामबाण नुस्खे क्या है। यदि मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या पहली बार जुड़े हैं, जरूर एक बार सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करें। इसी तरह परीक्षित रामबाण विभिन्न प्रकार की चिकित्सा मेरा चैनल से जानकारी मिलेगा। अब आइए जानेंगे बच्चों की कुकुर खांसी, लगातार खांसी से छुटकारा पाने के लिए चमत्कारी चिकित्सा क्या है। नारियल का असली शुद्ध तेल अर्थात प्योर कोकोनट ऑयल 3-3 ग्राम अर्थात आधा चम्मच दिन में 3 बार दें। इससे 1 से 4 वर्ष तक के बच्चों की काली खांसी के लिए अनुभूत प्रयोग है। अथवा दही 2 चम्मच, चीनी 1 चम्मच, काली मिर्च का चूर्ण 6 ग्राम अर्थात 3 रत्ती अर्थात 24 चावल दाना बराबर मिलाकर चटाने से बच्चों की काली खांसी और बूढ़ों की सूखी खांसी में अद्भुत लाभ होता है। अथवा फिटकिरी फूली हुई 2 रत्ती अर्थात 4 ग्राम अर्थात 16 चावल दाना बराबर लें। 2 ग्राम मिश्री में अर्थात आधा चम्मच से कम मिश्री में मिलाकर दिन में 4 से 5 बार पानी के साथ देने से काली खांसी दूर हो जाती है। जो बड़े बड़े डॉक्टर ठीक नहीं कर पाते हैं वह भी इससे ठीक हो जाता है। परीक्षित नुस्खे हैं, यदि बिना पानी के ना ले सकते हैं 1-2 घूंट गर्म पानी ऊपर से पी लें। किसी भी एक नुस्खे प्रयोग करें। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। यदि मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जरूर एक बार सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करें। इसी तरह फिर एक नई नुस्खे के साथ चमत्कारी चिकित्सा में मिलूंगा। सभी को ओम नमस्कार, प्रणाम।